يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ معزز علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، پیارے بچوں، شہر حبلی میں خطاب کے مقصد سے پہلی مرتبہ حاضری کا موقع مل رہا ہے۔ ہمارے بھائیوں کا کئی بار مطالبہ رہا لیکن وقت نہیں مل پا رہا تھا۔ اس دورے میں حبلی کے لیے بھی وقت نکالا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ کے سامنے حاضر ہونے کی توفیق بخشی اور آج اس مسجد میں بڑی خوبصورت مجلس سجائی گئی ہے اور بڑے حساس موضوع پر، ایک ایسا موضوع جو ہمارے دل کے تاروں کو چھیڑتا ہے، ایک ایسا موضوع جو ہر مومن کے ایموشنز سے جڑا ہے، اس کے جذبات سے جڑا ہے، جو بڑا ہی ایموشنل ٹاپک ہے، محبت رسول۔ کون مسلمان ایسا ہے جو رسول سے محبت نہیں کرتا یا نہیں کرے گا؟ یہ الگ بات ہے، لوگوں نے محبت کی اپنے اپنے معیار بنا کے رکھے ہیں کہ صاحب تم نے یہ کام نہیں کیا تم رسول سے محبت نہیں کرتے، تم رسول کے گستاخ، تم ہمارے اس عقیدے کو نہیں مانتے، تم رسول کو نہیں مانتے۔ ہمارے اور آپ کے معیار بنانے سے محبت رسول ثابت نہیں ہوگی۔ محبت رسول ثابت ہوگی رب کے قرآن سے اور محمد رسول اللہ کے فرمان سے، جسے اللہ نے کہا کہ یہ میرے نبی کی محبت ہے، وہی محبت ہے۔ اور جانتے ہو دنیا میں ہم کسی سے محبت کیوں کرتے ہیں؟ جب کوئی شخص باکمال ہوتا ہے، کسی کے اندر کوئی خوبی ہوتی ہے، کوئی ٹیلنٹ ہوتا ہے، وہ ٹیلنٹ ہمیں مجبور کرتا ہے کہ ہم اس انسان سے محبت کریں۔ اگر ہم محبت کے اس معیار کو اپنے نبی پر لے کر جائیں تو دنیا کا کون سا ایسا کمال ہے اور کون سی ایسی خوبی ہے اور کون سی ایسی فضیلت ہے جو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل نہیں ہے؟ آپ کی صورت بھی بے مثال ہے، آپ کی سیرت بھی بے مثال ہے۔
हसान बिन साबित ने बड़ी सच्ची बात कही है, वो अहसन मिन कलम तरकत वईनी वो अजमल मिन कलम तलिदिन निसाउ खुलिक्त मुबर्रअम मिन कुल्ली ऐबिन कअन्नक कद खुलिक्त कमा तशाउ। हसान बिन साबित कहते हैं कि ए मेरे नबी, आपसे खूबसूरत मेरी आंखों ने किसी को देखा नहीं, आपसे ज्यादा हसीन और जमील शख्स मेरी नजरों से गुजरा नहीं और किसी माँ ने जना नहीं, और आप तो इतने खूबसूरत हैं और आप तो इतने बाकमाल हैं, ऐसा लगता है कि खालिक ने वैसा ही बनाया है जैसा आप चाहते थे। आप हर ऐब से पाक हैं, आपके अंदर कोई कमी नहीं है, आपकी सीरत और सूरत बेऐब है। मेरे नबी, कौन सी खूबी है मेरे भाई? सदाकत हो, अमानतदारी हो, बहादुरी हो, सखावत हो, शर्मो हया हो, कौन सी ऐसी खूबी है जो मेरे नबी के अंदर मौजूद नहीं थी? दुनिया के इदारे किसी को कैरेक्टर सर्टिफिकेट दे देते हैं, वो खुश हो जाता है कि साहब हमें दुनिया के इदारों ने सर्टिफिकेट दिया, मेरे नबी को तो अर्श वाले ने कैरेक्टर सर्टिफिकेट दिया। وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, ए नबी आप बड़े अजीम अखलाक के मालिक हैं, बड़े आला अखलाक के मालिक हैं। मेरे नबी की सीरत और अखलाक के बारे में अम्मा आयशा फरमाती हैं, फइन्ना खुल्का नबिकिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कानल कुरान, कुरान पढ़ते चले जाओ, नबी का अखलाक देखते चले जाओ। तो अगर हम किसी से मोहब्बत कमालात की वजह से करते हैं तो मेरे नबी के अंदर कौन सा कमाल नहीं? और दुनिया में हम कभी कभी किसी से मोहब्बत करते हैं उसके एहसानात की वजह से। हमें अपनी माँ से बड़ा प्यार है क्योंकि माँ के बड़े एहसानात है हमारे ऊपर। हमें अपने वालिद से मोहब्बत है, वालिद के बड़े एहसानात है, बड़ी कुर्बानियां हैं। अगर एहसानात और कुर्बानियों को मेयार बनाया जाए तो मेरे भाइयों, मेरे नबी के कितने एहसानात हैं हमारे ऊपर। उसी नबी ने हमें इस्लाम दिया है, उसी नबी ने हमें बताया है कि हमारा खालिक कौन है, हमारा रब कौन है। उस नबी ने हमारी खातिर ताइफ में पत्थर खाए हैं, उस नबी ने हमारी खातिर ओहद में उनके चेहरे को लहूलुहान किया गया, उनके सर से खून बहा, उनके दांत तोड़े गए, उन्होंने वतन छोड़ा, नमाज की हालत में उनके ऊपर उनकी गर्दन पे पैर रखा गया, उनका गला दबाने की कोशिश की गई, उन्हें जहर दिया गया, उनके ऊपर पत्थर गिराए गए। मेरे नबी की पूरी जिंदगी कुर्बानियों से इबारत है। ये कुर्बानियां किसके लिए? हमारे और आपके। हम तो 1400 साल बाद आए हैं मगर हमारा नबी 1400 साल पहले भी हमारी तकलीफों का ख्याल करता था। हम उस नबी को याद रखें या ना रखें, वो नबी रात में अपनी दुआओं में हमें याद करते थे। बुखारी की रिवायत है, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की आयत पढ़ रहे हैं, कुरान की तिलावत कर रहे हैं, और तिलावत करते हुए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की एक दुआ जो कुरान में अल्लाह ने बयान की है, उस दुआ को अल्लाह के नबी पढ़ते हैं। इन तुअद्दिबहुम फइन्नकांतल अज़ीज़ुल हकीम, अय अल्लाह अगर तू इनको अजाब दे दे तो ये तेरे बंदे हैं, और अगर तू माफ कर दे तो तेरा क्या बिगड़ने वाला है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ अल्लाह के नबी पढ़ते हैं, फमन तबियनी फइन्नहू मिन्नी वमन असानी फइन्नका गफूरुर रहीम, ऐ अल्लाह जो मेरी पैरवी करता है वो मेरा आदमी है, और जो मेरी नाफरमानी करता है तो ऐ अल्लाह तू गफूरुर रहीम है, तू माफ करने वाला है, तू माफ कर देना। मेरे नबी ने देखा कि इब्राहिम ने अपनी उम्मत के लिए दुआ कर ली, ईसा ने अपनी उम्मत के लिए दुआ कर ली, मेरे नबी ने हाथ उठाए और अल्लाह की बारगाह में रोते हुए कहा, अल्लाहुम्मा उम्मती, अल्लाहुम्मा उम्मती, इलाही मेरी उम्मत को बचा ले, इलाही मेरी उम्मत का ख्याल कर। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत जिब्रील को भेजा, जाओ पूछो जरा मेरे नबी से क्यों रो रहे हो। नबी ने फरमाया, मैं अपनी उम्मत के लिए रो रहा हूं। अल्लाह ने जिब्रील से कहलवाया, इन्ना सनुर्दी कफी उम्मती कवला नसू का, ऐ मेरे नबी हम आपकी उम्मत के बारे में आपको खुश कर देंगे, आप परेशान ना हो। सलाम उस पर जो उम्मत के लिए रातों को रोता था, सलाम उस पर जो फर्शे खाक पर जाड़े में सोता था, सलाम उस पर के जिसके घर में
चांदी थी न सोना था, सलाम उस पर कि टूटा बोरिया जिसका बिछौना था। उस नबी ने कितने एहसान आतम पर किए मेरे भाइयों। अल्लाह ने कुरान में सूरह तौबा के अंदर फरमाया, لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم। ओ लोगो, तुम्हें हमने ऐसा रसूल दिया है जो तुम ही में से है, अजीज उन अलैहि मा अनितुम, तुम्हारी तकलीफ मेरे नबी को गवारा नहीं है। तुम्हें तकलीफ पहुंचे, तुम्हें परेशानी हो, ये मेरे नबी को गवारा नहीं है। वो तो तुम्हें फायदा पहुंचाना चाहते हैं, वो तो तुम्हारा भला करना चाहते हैं। मेरे नबी ने कदम कदम पर अपनी उम्मत की तकलीफ का ख्याल रखा है। मिसवाक आपको बड़ी पसंद थी, आखिरी टाइम भी आपने मिसवाक किया है। आप चाहते थे कि अपनी उम्मत के ऊपर मिसवाक को कंपलसरी कर दें, मगर आपने नहीं किया। अल्लाह के प्यारे हबीब फरमाते हैं, लौला अन अशुक्का अला उम्मती लअमरतुहुम बिस्सिवाक इंद कुल्ली सला, मेरी उम्मत को अगर परेशानी ना होती तो मैं मिसवाक को हर नमाज के टाइम जरूरी कर देता। मेराज का वाकया याद कीजिए, 50 टाइम की नमाजें अल्लाह की तरफ से इस उम्मत के ऊपर फर्ज की गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम रास्ते में मिले, कहा कि आपकी उम्मत नहीं पढ़ पाएगी, बहुत भारी पड़ेगी 50 टाइम की नमाज, जाइए अपने रब से तकफीफ करवाइए। मेरे नबी को पढ़ना होता तो 50 पढ़ लेते भाई, मेरे नबी तो रात रात भर नमाज पढ़ते थे, कौन सी बड़ी बात थी। तकलीफ उम्मत को थी, एहसास उम्मत का था। अल्लाह के प्यारे नबी बार बार अपने रब के पास जाते हैं और तकफीफ करवाते हैं, 50 से 5 हो जाती। वो नबी अपनी उम्मत का कितना ख्याल करते थे। तो अगर एहसानात को हम मेयार बनाए तो उस नबी के हम पर अनगिनत एहसानात है मेरे भाई। सवाल यह है कि हम अपने नबी से मोहब्बत क्यों करें, यह तो क्लियर हो गया। यह मोहब्बत अगर किसी से खूबियों की वजह से की जाती है तो मेरे नबी तो खूबियों का मजमुआ है, अगर एहसानात की वजह से की जाती है तो मेरे नबी के एहसानात बेशुमार हैं। अब सवाल यह है कि हम नबी से कितनी मोहब्बत करें। इस सवाल का जवाब सूरह तौबा की 24 नंबर की आयत में अल्लाह ने दिया है। हम लोग 24 नंबर वाले हैं ना, 24 नंबर की आयत याद रख लीजिए, सूरह तौबा की 24 नंबर की आयत। कभी कोई आपको तंज करते हुए 24 नंबर बोले ना, तो उसको ये 24 नंबर वाली आयत सुना देना कि भाई हम ये हैं 24 नंबर वाले। मोहब्बत रसूल कितनी होनी चाहिए, अल्लाह ने इस आयत के अंदर कसौटी बता दी है। परख लो अपनी मोहब्बत को, चेक कर लो अपनी मोहब्बत को, कितनी मोहब्बत करते हो तुम नबी से। قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها। अल्लाह ने 8 चीजों का जिक्र किया। अल्लाह ने कहा कि ये 8 चीजें तुम्हारी जिंदगी की वो चीजें हैं जो तुम्हें बड़ी महबूब होती हैं। हर इंसान की जिंदगी में ये 8 चीजें आती हैं। कुल इन काना आबाउकुम, बाप दादा की मोहब्बत, व अबनाउकुम औलाद की मोहब्बत, व इखवानुकुम भाई की भाइयों की मोहब्बत, व अजवाजुकुम बीवी की मोहब्बत, वह अशीरतुकुम खानदान की मोहब्बत, वह अमवालुन इक्तरफ्तुमुहा माल की मोहब्बत, जिस माल को इंसान कमा कमा के रखता है, वह तिजारतुन तख्शौना कसादहा, और बिजनेस और कारोबार की मोहब्बत, जिसके मंदी का शिकार होने से इंसान डरता है। कारोबारी को सबसे ज्यादा डर किस बात का होता है, मेरा कारोबार ना बंद हो जाए, इसमें मंदी ना आ जाए। वह मसाकिन तरदौनहा, और तुम्हारे ये बड़े बड़े मकानात और घर जिनको तुम पसंद करते हो। अल्लाह ने फरमाया ये 8 चीजें अगर तुमको अल्लाह से ज्यादा पसंद हैं, रसूल से ज्यादा पसंद हैं, और अल्लाह की राह में जिहाद से ज्यादा पसंद हैं, अहब्बा इलैकुम मिन अल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही, अगर ये चीजें तुमको अल्लाह और उसके रसूल से ज्यादा पसंद हैं, फतरब्बसू हत्ता याती अल्लाहु बिअम्रिही, तो अल्लाह के अजाब का इंतजार करो, अल्लाह के अजाब का इंतजार करो। नबी से मोहब्बत औलाद से बढ़ करके होनी चाहिए, नबी से मोहब्बत मां बाप से बढ़ के होनी चाहिए,
नबी से मोहब्बत खानदान से, माल से, तिजारत से, घर बार से, भाइयों से, बीवियों से सबसे बढ़ के होनी चाहिए। अब एक चीज रह गई, क्या अपनी जान से बढ़ के नबी से प्यार करना है? अल्लाह ने इसका भी जवाब दे दिया, अन्नबी औला बिल मोमिनीन मिन अन्फुसिहिम, नबी तो ईमान वालों को उनकी जान से ज्यादा महबूब होने चाहिए। बुखारी की रिवायत है, उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने अल्लाह के नबी के साथ हैं, नबी अकरम ने उनका हाथ पकड़ा हुआ है, हजरत उमर बड़े जज्बात में कहते हैं, ला अंत अहब्बु इलैया मिन कुल्ली शै, ऐ अल्लाह के प्यारे नबी, आप मुझे हर चीज से प्यारे, इल्ला मिन नफ्सी, सिवाय अपनी जान के, जान से बढ़ के आपसे प्यार नहीं करता। अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया, ये तो नेचुरल बात है ना भाई, इंसान सबसे बढ़ के अपनी जान, उसे जान अजीज होती है। अल्लाह के अच्छा साहबे किराम जो दिल में होता था वो जुबान पे होता। हजरत उमर ने दिल की बात बताई कि ये मेरा मामला है, मैं आपसे सबसे ज्यादा मोहब्बत करता हूं जान को छोड़ के। अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया, हत्ता अकूना अहब्ब इलैका मिन नफ्सी, ऐ उमर उस अल्लाह की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, जब तक अपनी जान से ज्यादा तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करोगे तब तक तुम मुकम्मल ईमान वाले नहीं बन सकते। हजरत उमर ने फौरन अपनी बात से रुजू किया और कहा, ये अल्लाह के नबी, मैं अपनी जान से बढ़ करके अब आपसे मोहब्बत करता हूँ। अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया, अल आन या उमर, ऐ उमर अब जा करके तुम्हारा ईमान मुकम्मल हुआ है, अब ये मोहब्बत रसूल मुकम्मल हुई। तो नबी से जान से बढ़ के प्यार कर, नबी से मोहब्बत ये कोई ना समझे कि बाई च्वाइस है, करो तो ठीक है ना करो तो चलेगा। नबी से मोहब्बत ईमान का जुज्वे लाजिम है, ईमान का कंपलसरी हिस्सा है। ईमान मुकम्मल नहीं हो सकता, आपका ईमान हो ही नहीं सकता, अल्लाह के आपका ईमान काउंट ही नहीं होगा। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, ला यूमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नास अजमईन, तुम में से कोई इंसान मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं उसके बाप से ज्यादा, उसकी औलाद से ज्यादा और तमाम लोगों से ज्यादा महबूब ना हो जाऊं। तो दो बातें पता लगी, नबी से मोहब्बत जरूरी है और तमाम लोगों से बढ़ करके नबी से मोहब्बत होनी चाहिए। अब हर मोहब्बत के कुछ तकाजे होते हैं, बीवी से मोहब्बत के अलग तकाजे हैं, बच्चों से मोहब्बत के अलग तकाजे हैं, माँ बाप से मोहब्बत के अलग तकाजे हैं, पड़ोसी के मोहब्बत के अलग तकाजे हैं, सारी मोहब्बतें बराबर तो नहीं है। सवाल यह है कि अल्लाह के रसूल से मोहब्बत का तकाजा क्या है, ये मोहब्बत हमसे क्या डिमांड करती है। हमने दावा कर दिया साहब हम रसूल के बड़े चाहने वाले हैं, रसूल से बड़ी मोहब्बत करने वाले हैं, इस दावे का कुछ तकाजा भी है। ये आज की मेरी तकरीर का बड़ा अहम हिस्सा है, इसको थोड़ा सा ध्यान से सुनिए। मोहब्बत रसूल के तकाजे क्या है? तो सबसे पहला तकाजा जो इस मोहब्बत का है, अगर आप नबी से मोहब्बत करते हैं तो नबी पर ईमान लाना जरूरी है। दुनिया के बहुत सारे लोग ऐसे जो अल्लाह के नबी की बड़ी तारीफ करते हैं, उनकी किताबों में कोटेशंस मौजूद हैं। महात्मा गांधी, अभी 2 अक्टूबर को उनकी जयंती मनाई जाती है हमारे मुल्क में, महात्मा गांधी ने अल्लाह के नबी की बड़ी तारीफ की है। तो मोहब्बत तो की उन्होंने नबी से, जिक्र भी किया उस मोहब्बत का, मगर यह मोहब्बत आखिरत में काम आने वाली नहीं, क्योंकि नबी पर ईमान आप नहीं लाए। तो नबी से अगर प्यार है, नबी से मोहब्बत है, तो नबी पर ईमान लाओ। इसीलिए अल्लाह ने सूरह आराफ के अंदर फरमाया, فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئك هم المفلحون, जो मेरे नबी, जो लोग मेरे नबी पर ईमान लाते हैं, मेरे नबी का एहतराम करते हैं, मेरे नबी की मदद करते हैं, और मेरे नबी के ऊपर जो शरीयत उतरी, जो नूर उतरा, उस नूर की पैरवी करते हैं, उसकी इत्तेबा करते हैं, वही लोग कामयाब होने वाले हैं। नबी पर ईमान लाना जरूरी है। अल्लाह के नबी के आने के बाद अब कयामत तक नजात ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ साथ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहने वालों को मिलेगी। अगर कोई ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नहीं कहता, उसको नजात मिलने वाली नहीं है। एक साहब की तकरीर मैंने सुनी, उनसे पूछा गया कि अगर कोई अल्लाह की तौहीद को मानता है लेकिन अल्लाह के रसूल की रसालत को नहीं मानता, तो क्या वो जन्नत में जा सकता है? तो साहब कहते हैं कि 99.00
9% गुंजाइश तो नहीं है उसके जन्नत में जाने की, लेकिन 0.001% गुंजाइश है उसके जन्नत में जाने की। क्या मतलब है भाई इसका, ये क्या मतलब है इसका? जब अल्लाह ताला कह रहा है, उसके नबी कह रहे हैं कि तुम्हें अगर नजात पानी है, क्योंकि कयामत तक आने वाले इंसानों के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह रसूल हैं, अब आपकी रिसालत को माने बगैर कोई नजात नहीं पा सकता, ये परसेंटेज बनाने वाले हम और आप होते कौन हैं? अबू तालिब से बढ़ के कोई नबी से मोहब्बत करता है? अबू तालिब जिन्होंने नबी का हर कदम पर साथ दिया, सपोर्ट किया, मौत के टाइम, अबू तालिब की वफात के टाइम नबी अकरम बहुत चाहते थे मेरे चचा कलमा पढ़। बुखारी के अल्फाज हैं, अल्लाह के नबी आते हैं, अबू जहल भी बैठा हुआ है और एक और आदमी उसके साथ बैठा हुआ है, अबू तालिब आखिरी टाइम है, बिस्तर मर पर हैं, अल्लाह के प्यारे नबी कहते हैं, या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, ए चचा जान आप आखिरी टाइम है, आपका इंतकाल का टाइम है, आप ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ दीजिए, आप मेरे ऊपर ईमान ले आइए, आप रब की तौहीद का ऐलान कर दीजिए, इस कलमे के जरिए मैं अल्लाह ताला के आपके लिए हुज्जत करूंगा। लेकिन अबू जहल ने और उसके साथी ने कहा, अब्दुल्लाह इब्न उमैया नाम था, उसने कहा अतरगबु अन मिल्लति अब्दुल मुत्तलिब, ऐ अबू तालिब क्या अपने बाप अब्दुल मुत्तलिब का मजहब छोड़ दोगे? बाप दादा का तरीका छोड़ना बड़ा मुश्किल काम है, सबसे पहले यही चीज रुकावट बनती है हक को कबूल करने के मामले में, कि अरे बाप दादा गलत थे क्या हमारे? अबू जहल ने और अब्दुल्लाह इब्न अबी उमैया ने इसी को मोहरा बनाया और कहा अरे अपने बाप का मजहब छोड़ दोगे? एक किताब है किताबु तौहीद, पढ़ी आप लोगों ने कभी किताबु तौहीद? शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब की एक किताब है, उसका नाम है किताबु तौहीद। अगर फेसबुक उस बुक चलाने से फुर्सत मिले तो कभी पढ़ लो, ये किताब बड़ी अहम किताब है। अगर अहले हदीस कहते हो ना अपने आपको, एक किताब जिंदगी में एक बार तो पढ़ी लो। उस किताब में शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस को लाए हैं और उन्होंने इस हदीस से एक मसला निकाला। कहते हैं देखो बुरी संगत का बड़ा बुरा असर होता है। अबू तालिब शायद कलमा पढ़ लेते मगर वो जो दो गुरु घंटाल बैठे थे उन्होंने कलमा पढ़ने नहीं दिया, तो सोहबत का बड़ा असर पड़ता है साहब, बुरे लोगों की संगत में रहने से आप पर कुछ ना कुछ असर पड़ेगा। आप बेनमाजियों के साथ बैठेंगे ठीक है, आप बेनमाजी तो नहीं हो जाएंगे लेकिन नमाज की अहमियत कम हो जाएगी आपकी नजर। सिगरेट पीने वालों के साथ आप बैठेंगे, आप सिगरेट हो सकता है ना पिए मगर सिगरेट से जो नफरत होनी चाहिए वो कुछ कम हो जाएगी आपके अंदर। ये होता है सोहबत का असर। अबू तालिब के बाजू में बैठ करके उन लोगों ने कहा अरे बाप दादा का तरीका छोड़ दोगे? अबू तालिब ने कलमा नहीं पढ़ा और आखिरी जो जुमला अबू तालिब की जुबान से निकला वो क्या निकला? अला मिल्लति अब्दुल मुत्तलिब, मैं अपने बाप अब्दुल मुत्तलिब के तरीके पर दुनिया से जा रहा हूं। कलमा नहीं पढ़ पाए। अल्लाह के नबी कहते हैं अबू तालिब जहन्नम में जाएंगे। नबी का साथ दिया उन्होंने, नबी का बहुत सपोर्ट किया, अजाब में कुछ तकफीफ होगी, जहन्नम में हल्का अजाब उनको दिया जाएगा मगर जाएंगे वो जहन्नम में। यह बुखारी की रिवायत है। अबू तालिब के किस्से ने हकीकत खोल कर रख दी, अबू तालिब के किस्से ने हकीकत खोल कर रख दी। अगर आंखें ना हो तो रोशनी से कुछ नहीं होता, रोशनी है, लाइटें जगमगा रही है मगर आपके पास आंखें ही नहीं है तो इन रोशनी का इसका क्या फायदा है मेरे भाई? अबू तालिब ईमान नहीं लाए, तो नबी पर ईमान लाना ये कंपलसरी है। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, सही मुस्लिम की रिवायत है, वल्लजी नफ्सी बियदिही ला यस्मौ बी अहदुन मिन हाजिल उम्मती यहूदीयुन वला नसरानीयुन, मेरे बारे में जो यहूदी सुन ले, जो ईसाई सुन ले, वलम युमिन बिल्लजी उरसिलतु बिही, और वो मेरी शरीयत पर ईमान न लाए, मेरी रिसालत पर ईमान न लाए, इल्ला कान मिन असहाबिन नार, वो जहन्नम में जाएगा। तो मोहब्बत रसूल का पहला तकाजा नबी पर ईमान लाना है। कोई लाख मोहब्बत का दावा करे अगर नबी को मानता नहीं, नबी पर ईमान नहीं रखता। और यहां एक बात और नोट कर लें, नबी को सिर्फ नबी नहीं मानना है, रसूल को सिर्फ रसूल नहीं मान, आखिरी नबी मानना है। अगर कोई नबी को नबी मानता है और फिर किसी झूठे नबी को भी नबी मान लेता है तो वो भी काफिर है।
मेरे नबी आखिरी नबी हैं। मा कान मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमन नबियीन। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मर्द के बाप नहीं हैं, वो अल्लाह के रसूल हैं और आखिरी नबी हैं, आखिरी नबी हैं, खातमुन नबियीन हैं। इस पर भी हमारा ईमान और अकीदा होना चाहिए। अगर कोई अल्लाह के नबी को आखिरी नबी नहीं मानता, वो नबी से मोहब्बत का झूठा दावा करता है। और आगे बढ़िए, मोहब्बत रसूल का दूसरा तकाजा, नबी की अजमत को पहचानो, नबी के मकाम को समझो। नबी इस कायनात में सबसे महबूब हस्ती हैं अल्लाह की, अल्लाह के बंदों में सबसे मुअज्जज बंदे हैं अल्लाह के। नबी का मकाम और नबी की अजमत को पहचानो। नबी वो हैं कि कुरान में अल्लाह ने मूसा को या मूसा कहा, ईसा को या ईसा कहा, दाऊद को या दाऊद कहा, नूह को या नूह कहा, मगर मेरे आखिरी नबी को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहीं या मोहम्मद नहीं कहा, कहीं या अय्युहन नबी कहा, कहीं या अय्युहर रसूल कहा, कहीं या अय्युहल मुत्तसिर कहा, कहीं या अय्युहल मुज़म्मिल कहा। ये नबी की अजमत है, ये नबी का मकाम है। अल्लाह अपने नबी के दिल के जज्बात और नबी के दिल में उमटने वाले ख्यालात की भी अल्लाह तबारक व तआला ने उनको भी तवज्जो दी है। अल्लाह के नबी नमाज पढ़ते थे, उस वक्त किबला था बैतुल मुकद्दस। अल्लाह के नबी नमाज तो पढ़ते थे बैतुल मुकद्दस की तरफ मुंह करके, लेकिन आपके दिल में ये आरजू थी कि काश हमारा किबला खाने काबा को बना दिया जाए। आप बार बार आसमान की तरफ नजरें उठाते थे कि अल्लाह काश के किबला हमारा खाने काबा को बना दिया जाए। अल्लाह ने फरमाया, قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها। ऐ नबी, आपका बार बार आसमान की तरफ पलट करके देखना, हम उसको देख रहे थे, हम देख रहे थे आप क्या चाहते हैं, आपके दिल की चाहत हमें मालूम थी। ऐ नबी, जो आप चाहते हैं हम उसी का आपको हुक्म दे देते हैं। अब आज के बाद आप जब नमाज पढ़े तो अपना चेहरा खाने काबा की तरफ कर लें। यह है नबी का मकाम। नबी का मकाम यह है कि नबी के सामने ऊंची आवाज से किसी ने अगर बात कर ली, बदतमीजी से बात कर ली, अल्लाह ने कहा उस अपने ईमान से हाथ धो बैठेगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तरफ़ु अस्वातकुम फौक सौतिन नबी वला तजहरू लहू बिल कौलि कजारि बादिकुम लिबाज़िन। ऐ ईमान वालो, तुम नबी से ऊंची आवाज से बात न करो, जैसे एक दूसरे से बात करते हो वैसे नबी से बात न करो। अंतुम ला तशुरून, कहीं ऐसा ना हो तुम्हारी नेकियां बर्बाद हो जाए, तुमको पता न चले। नबी की वफात के बाद भी, हाफिज इब्न कसीर कहते हैं, नबी की वफात के बाद भी नबी की कब्र के पास, नबी अपनी वफात के बाद भी काबिल एहतराम है, नबी की कब्र के पास ऊंची आवाज से बात करना सहाबा और ताबेईन और सलफ सालहीन इसको नापसंद करते थे। हजरत उमर फारूक का दौर है, दो लोग मस्जिद नबवी में बैठकर जोर जोर से बातें कर रहे हैं। हजरत उमर ने उनको अपने पास बुलाया, कहा कहां से आए हो भाई? कहा कि हम लोग नजद से आए। हजरत उमर ने कहा, लो कुंतुमा मिन अहलिल मदीनति लऔजअतुकुमा, अगर तुम लोग मदीना के होते तो बड़ी पिटाई करता। तरफान यस्वातकुमा फी मस्जिद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम लोग अल्लाह के रसूल की मस्जिद में ऊंची आवाज में बात कर रहे हो। ये नबी की शान है मेरे भाई, ये नबी का मकाम है। तो नबी से जो मोहब्बत करे वो नबी की शान को, नबी की अजमत को पहचाने। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, अना सय्यदु वलदि आदम, मैं तमाम आदम की औलाद का सरदार रहूंगा कयामत के दिन। वअव्वलु शाफईन वअव्वलु मुशफईन, कयामत के दिन सबसे पहले मैं शफात करूंगा और सबसे पहले मेरी शफात कबूल की जाएगी, मेरे नबी ही जन्नत का दरवाजा खोलेंगे। और कयामत के दिन जब तमाम लोग शफात से इनकार कर देंगे, आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे लस्तुलहा, नूह अलैहिस्सलाम कहेंगे लस्तुलहा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहेंगे लस्तुलहा, सब कहेंगे मैं शफात नहीं कर सकता, मैं अल्लाह की बारगाह में नहीं बात कर सकता। जब शफात करने का मामला हमारे नबी तक पहुंचेगा तो हमारे नबी कहेंगे अना लहा, मैं शफात करूंगा, और उसके बाद अल्लाह की बारगाह में अल्लाह के नबी सजदे में गिर जाएंगे और अल्लाह की ऐसी तारीफ करेंगे कि वैसी तारीफ किसी बंदे ने अल्लाह की नहीं की होगी। और उसके बाद अल्लाह आवाज देगा, अल्लाह की तरफ से आवाज आएगी, या मोहम्मद इरफा रासक, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर उठाइए, सल तोड़ता मांगिए दिया जाएगा, इशफा तो शफा, शफात कीजिए आपकी शफात कबूल की जाए। तो नबी की अजमत को पहचानो मेरे भाई, ये मोहब्बत रसूल का तीसरा तकाजा है।
जो नबी की शान को ना समझे, नबी के मकाम को ना समझे, नबी की अजमत को ना पहचाने, वो नबी से मोहब्बत नहीं कर सकता। और नबी की अजमत आपको कहां मिलेगी? किससे कहानियों में नहीं मिलेगी। नबी की अजमत कुरान में मिलेगी और नबी की अजमत हदीस में मिलेगी। जो नबी का मकाम किसी और को दे दे, जो नबी के अलावा किसी और को मासूम समझे, जो किसी और के बारे में ये कह दे कि उसकी हर बात मानी जाएगी, उसने नबी के मकाम को नहीं समझा। इस कायनात में अगर किसी को ये अथॉरिटी है कि उसकी हर बात मानी जाएगी, तो ये अथॉरिटी सिर्फ और सिर्फ जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के प्यारे नबी की कब्र की तरफ इशारा करके कहते थे, कुल्लु युखज़ मिन क़ौलिही व युरद्दु इल्ला साहिबा हाज़ल क़ब्र। सबकी बात को लिया भी जा सकता है और सबकी बात को ठुकराया भी जा सकता है, सिवाय इस कब्र वाले के, इस कब्र वाले की बात को ठुकराया नहीं जा सकता। तो आगे बढ़े, नबी की अजमत और आपकी शान को समझना, यह मोहब्बत रसूल का दूसरा तकाजा। मोहब्बत रसूल का तीसरा तकाजा, अगर आप नबी से मोहब्बत करते हैं तो नबी की इताअत करना और नबी की पैरवी करना यह भी आपके लिए जरूरी है। वमा आताकुमुर रसूल फखुजूहू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। मेरा रसूल तुमको जो दे दे उसको ले लो, मेरा नबी जिस बात से तुमको मना कर दे उससे रुक जाओ। وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ। अल्लाह और उसके रसूल जब कोई फैसला कर दें तो तुम्हारे पास च्वाइस नहीं है, ऑप्शन नहीं है, तुम्हें मानना ही मानना है। إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا। मेरा नबी जब कोई फैसला कर दे तो ईमान का तकाजा यह है कि उस फैसले के आगे सरे तस्लीम खम कर दिया जाए, नबी की हदीस पढ़ी जाए, नबी का फरमान सुनाया जाए। और आप बहानेबाजी करें, आप कहें साहब हमारे बुजुर्गों ने यह कहा, हमारे बड़ों ने यह कहा, हमारे मौली साहब ने यह कहा, और दावा करें कि हमें रसूल से बड़ी मोहब्बत। छूटा है आपका मोहब्बत का दावा। यह मोहब्बत नहीं, मोहब्बत के नाम पर ढकोसला है। अगर कोई नबी की हदीस को रिजेक्ट करता है, नबी के फरमान को ठुकराता है, और फिर लाख दावा करे, लाख वो हरी पगड़ी पहन ले और लाख वो बड़े बड़े झंडे लगा ले, अगर वो नबी की हदीसों को ठुकराता है और नबी की सुन्नतों को ठुकराता है, उसकी मोहब्बत का दावा छूटा है। मेरे भाई, जो नबी से मोहब्बत करेगा वो नबी की इताअत भी करेगा। एक सहाबी अल्लाह के नबी के पास आते हैं, बुखारी की रिवायत है, आकर के कहते हैं कि ऐ अल्लाह के नबी कयामत कब आएगी? अल्लाह के नबी कहते हैं माज़ा आदत तलहा, कयामत की तुमने तैयारी क्या की है? कहते हैं कि ऐ अल्लाह के नबी मैंने बहुत तैयारी तो नहीं की है, लेकिन एक चीज है मेरे अंदर, उहिब्बुल्लाह व रसूल, मैं अल्लाह से और उसके रसूल से मोहब्बत, मैं अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता हूं, ये चीज है मेरे अंदर। अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया अंत मा मन अहबबता, तू जिससे मोहब्बत करता है तू उसी के साथ, तू रसूल से मोहब्बत करता है तू उसी के साथ रहेगा। अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला ने इस हदीस को बयान करने के बाद कहते हैं कि मैं जिंदगी में कभी उतना खुश नहीं हुआ था जितना खुश मैं नबी की जुबान से ये अल्फाज सुन करके हुआ, अंत मा मन अहबबता, कि तू जिससे मोहब्बत करता है उसी के साथ रहेगा। तो नबी से जो मोहब्बत करेगा वो नबी के साथ रहेगा, मगर मोहब्बत का मतलब जबानी मोहब्बत नहीं है, जो इताअत करेगा। एक और हदीस अपने सामने रखिए, अल्लाह के प्यारे नबी के पास एक सहाबी आते हैं, कहते हैं कि अल्लाह के नबी मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूं, आपको देखे बगैर मुझे चैन नहीं मिलता, जब आपकी याद आती है दौड़ा दौड़ा आपके पास आता हूं, लेकिन अल्लाह के नबी जब आप दुनिया से चले जाएंगे और मेरी भी मौत हो जाएगी और उसके बाद आप तो अल्लाह के नबी हैं, आप तो नबियों के साथ रहेंगे, मैं तो आम आदमी हूं, मैं आपको अल्लाह ताला के यहां आखरत में कैसे आपका दीदार करूंगा, मैं वहां भी आपको देखना चाहता हूं। अल्लाह के प्यारे नबी ने कोई जवाब नहीं दिया, अल्लाह ने जवाब के तौर पर सूरह निसा की आयत नाजिल फरमा दी, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ। जो अल्लाह की इताअत करेगा, जो रसूल की इताअत करेगा, वो अल्लाह ताला के नबियों के साथ रहेगा, वो सिद्दीकीन के साथ रहेगा, वो शुहदा के साथ रहेगा, वो सालिहीन के साथ रहेगा, नबी का साथ वही पाएगा। लोग कहते ना सरकार का दामन थाम लेंगे, सरकार का दामन कौन थामेगा? सरकार का दामन वो थामेगा जो सरकार की इताअत करेगा। सहाबा को देखो, मैं दो तीन वाकयात सुना देता हूं, हमारी माए बहने भी आई हैं।
इताअत रसूल का अगर नमूना अमली देखना है मेरे भाइयों, तो सहाबा को अल्लाह के नबी नमाज पढ़ा रहे हैं, सफर के दौरान है, जूता पहने हुए उसी हालत में अल्लाह के नबी नमाज पढ़ा रहे हैं, सहाबा भी जूता पहन करके नमाज पढ़ रहे हैं। नमाज के दौरान अल्लाह के प्यारे नबी ने अपने जूते उतार दिए, सहाबा ने भी देखा और अपने जूते उतार दिए। आपने सलाम फेरा, आपने पूछा मा हमलकुम अला इल्काई निआलकुम, ऐ मेरे सहाबा तुमने जूते क्यों उतारे? सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी हमने आपको जूता पहने देखा, हमने पहन के नमाज पढ़ी, हमने उतारते देखा, हमने उतार दिया, हमें क्या मालूम, हम तो आपकी पैरवी करने वाले, आपके नक्शे कदम पर चलने वाले हैं। आपने फरमाया ओ लोगो, जिब्रील अमीन ने आकर के मुझे बताया था कि मेरे जूते में गंदगी लगी है, इसलिए मैंने जूता उतार कर नमाज पढ़ी थी। इताअत रसूल इसको कहते हैं मेरे भाई। नबी ने जो कहा, नबी ने जो किया, उस पर बगैर दिमाग लगाए, बगैर लॉजिक के उस पर अमल करना, यह है इताअत और यह है इत्तेबा। अल्लाह के प्यारे नबी एक सहाबी के हाथ में उनकी उंगली में सोने की अंगूठी देखते हैं। आपने फरमाया आया में दुहादुकुम इला जमरति मिनन नार, ये सोने की अंगूठी, ये जहन्नम का अंगारा तुम पहन करके क्यों चल रहे हो? आपने अंगूठी निकाल के जमीन पर फेंक दी और अल्लाह के नबी चले गए। सहाबा ने उनसे कहा सोने की अंगूठी है, इस्तेमाल कर लो, फायदा उठा लो। सहाबी कहते हैं जिस चीज को अल्लाह के प्यारे नबी ने फेंक दिया हो, मैं उसको दोबारा छूना और टच करना गवारा नहीं करता। ये है इत्तबाए रसूल और ये है इताअत रसूल। मुगीरा इब्ने शोबा कहते हैं मेरी एक रिश्ता तय हुआ एक अंसारी लड़की के साथ, रिश्ता तय हुआ एक अंसारी लड़की के साथ, अल्लाह के प्यारे नबी के पास में गया। नबी ने पूछा अये मुगीरा क्या तुमने शादी का इरादा किया? हाँ अल्लाह के नबी, फला लड़की से मैं शादी करना चाहता हूँ। आपने पूछा अनजरता इलैहा, क्या तूने लड़की को देखा है? क्या तूने अपनी होने वाली बीवी को देखा है? नहीं नहीं मैंने देखा तो नहीं। आपने फरमाया जाओ एक बार देख लो। शादी के पहले अपनी होने वाली बीवी को एक नजर देखने की शरीयत ने इजाजत दी है। आज के जमाने में फोटो से काम चल सकता है, फोटो के जरिए भी देखा जा सकता है, लेकिन रियल में भी अगर कोई देखना चाहे तो एक बार देखने की इजाजत है। नबी अकरम ने कहा देख लो। यहां साहब सारा खानदान लड़की देखने जाता है, लड़का नहीं देख सकता है, उसके लिए जुर्म है। हमारे यहां इफरात और तफरीत दोनों मौजूद है। कहीं तो साहब बगैर शादी के लड़का लड़की साथ में घूम रहे हैं और कहीं इतनी सख्ती है कि लड़के का बाप देख रहा है, लड़के का बहनोई देख रहा है, लड़के के घर के खानदान के लोग जाकर के लड़की देखने गए हैं, लेकिन लड़के को लड़की की शक्ल नहीं दिखाई जाती। और बाद में जो है वो, आजकल तो मेकअप का ऐसा जमाना है, रहता कुछ है और दिखता कुछ है। बाद में अगर गड़बड़ कोई मामला निकला तो कहता है कि तू ही शादी करके लाए, अपनी माँ से कहता तूने मुझे फंसाया। तो अल्लाह के नबी ने हजरत मुगीरा से कहा जाओ एक बार देखो। मुगीरा इब्ने शोबा आए, इब्ने माजा की रवायत है, सही रवायत है, आए और लड़की के बाप से कहा कि मैं देखना चाहता हूं आपकी बेटी को, मुझे अल्लाह के नबी ने इजाजत दी। हदीस के अल्फाज फकअन्नहुमा करिहा ज़ालिका, लड़की के मां बाप को यह बात बड़ी नागवार गुजरी। अल्लाह अकबर, यानी वो समाज कैसा था मेरे भाई? वहां एक बाप को यह पसंद नहीं था कि मेरा होने वाला दामाद मेरी बेटी को देख। बेपर्दगी छोड़ दो, बेहयाई छोड़ दो, बेटी चेहरा खोल के शॉपिंग मॉल में जाए ये तो तस्वुर ही नहीं हो सकता था उस मुआशरे में। वो तो इतनी गैरत वाला मुआशरा था, इतनी हया वाला मुआशरा था कि होने वाला दामाद कह रहा है कि मैं देखना चाहता हूं अपनी बीवी को, तो ससुर कह रहा है नहीं मैं तुमको इजाजत नहीं दे सकता। ससुर और सास को यह बात बड़ी नागवार गुजरी। लेकिन अंदर लड़की ने जब ये सुना कि ये मुगीरा इब्ने शोबा अल्लाह के प्यारे नबी की इजाजत लेकर के आए हैं, तो वो कहती है कि मेरे माँ बाप को नापसंद है, मेरे माँ बाप राजी नहीं है, मगर इन कान अमरो रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फंजुरनी, अगर ये अल्लाह के रसूल का हुक्म है तो तू मुझे देख ले, मैं तुझे इजाजत देती हूँ, और अगर ये अल्लाह के रसूल का हुक्म नहीं है और तू अपनी तरफ से बात बना रहा है तो मैं अल्लाह का वास्ता देती हूँ कि तू ऐसा काम मत कर। हजरत मुगीरा ने कहा नहीं, ये अल्लाह के रसूल का हुक्म है, आपकी इजाजत लेकर के आया हूँ। उन्होंने लड़की को देखा और बाद में शादी हुई और बड़ी मोहब्बत से दोनों रहने लगे। ये है इताअत रसूल मेरे भाई, यह है मोहब्बत रसूल का सही मतलब कि रसूल की इताअत के आगे किसी की परवाह नहीं करना है। आज हम
बड़े कुरान हदीस पर चलने का दावा भी करते हैं, मगर लेन देन का मामला हो, शादी ब्याह का मामला हो, वहां हम रस्म रिवाज को फॉलो करते हैं, वहां हम समाज की परवाह करते हैं, वहां हमारी माएं बहनें कहती हैं लोग क्या कहेंगे, लोगों के कहने पर हम अल्लाह के रसूल की सुन्नत को छोड़ देते हैं। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, मोहब्बत रसूल का ये तीसरा तकाजा है कि हम अल्लाह के रसूल की इताअत करें, आपकी इत्तबा करें। आपकी हदीस के आने के बाद इफ एंड बट नहीं होना चाहिए, आपका फैसला आने के बाद शरीयत के मामले में अल्लाह के नबी सुप्रीम कोर्ट है, आपके ऊपर कोई कोर्ट नहीं है, आप जो फैसला कर दें उसके आगे सरे तस्लीम खम करना है। कुरान में अल्लाह ने अपनी कसम बहुत कम जगहों पर खाई है, उसमें से एक मकाम ये भी है, अल्लाह ने सूरह निसा के अंदर फरमाया फला वरब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम, ऐ नबी आपके रब की कसम ये लोग मोमिन नहीं हो सकते जब तक अपने तमाम इख्तलाफात में ऐ नबी आपके फैसले को तस्लीम न कर लें। आज उम्मत में इख्तलाफ है, आज रबीउल अव्वल का महीना आया, बड़ा इख्तलाफ है। आजकल फेसबुक पर जो है एक पोस्टर बहुत बहुत वायरल हो रहा है, एक साफ पोस्टर लगा रहे, पोस्टर पे लिखा है वहाबी, और आगे का जो लफ्ज है वो मैं तकरीर में नहीं बोल सकता, मुनासिब नहीं है, गाली लगाई गई है वहाबी के लफ्ज के साथ, और बाजू में मदीना की तस्वीर भी बनी है, गुम्बद खजरा की तस्वीर भी बनी है। जिस नबी ने अपने दुश्मनों को कभी गाली नहीं दी, जिस नबी ने गाली का जवाब कभी गाली से नहीं दिया, आज उस नबी का नाम लेकर और उस नबी के मदीना की तस्वीर लगाकर तुम किसी दूसरे मसलक को गाली दे रहे हो, मेरे भाई शर्म आनी चाहिए, चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए हमें, हम मोहब्बत रसूल के नाम पर यह गंदगी फैला रहे। अल्लाह हम सब पर अपना रहम फरमाए मेरे भाई, आज अपने इख्तलाफात को हल कर लो, आओ डंके की चोट पर कहता हूं ना मैं सही ना तुम सही, आओ कसौटी बना ले हम नबी की हदीसों को, आओ कसौटी बना ले सुन्नत रसूल और हदीस रसूल को, तुम अपने अमल को परखो हदीस रसूल पर, हम अपने अमल को परखते हैं हदीस रसूल के ऊपर, और जिसके अमल की ताईद कुरान और हदीस से हो जाए हम उसको सही मान लें, सारे झगड़े खत्म हो जाएंगे। अल्लाह कुरान में कह रहा है तुम मोमिन नहीं हो सकते जब तक अपने सारे इख्तलाफात को नबी की कोर्ट में आकर के तुम हल ना करो। और आगे बढ़िए, मोहब्बत रसूल का एक तकाजा ये भी है, भाई नबी से मोहब्बत करते हो ना, जब नबी से मोहब्बत करते हो तो नबी जिनसे मोहब्बत करते थे उनसे भी मोहब्बत करना है। अल्लाह के नबी सहाबा से इतनी मोहब्बत करते हैं, आप फरमाते हैं ला तसुब्बू असहाबी, कभी मेरे किसी सहाबी को बुरा भला न कहना, فلو ان احدكم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم, तुम उहद पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च कर दो, एक मुट्ठी जौ भी अगर मेरे किसी सहाबी ने अल्लाह की राह में दिए तुम उसका मुकाबला नहीं कर सकते। इतनी मोहब्बत करते थे अपने सहाबा से, और आज कोई मोहब्बत रसूल का दावा भी करे और हजरत मुआविया को गाली दे या किसी सहाबी को बुरा भला कहे, वो अपनी मोहब्बत रसूल के दावे पर फिर से गौर करे, उसका दावा झूठा है। जो नबी से मोहब्बत करेगा वो नबी के महबूबों से भी मोहब्बत करेगा। कोई नबी से मोहब्बत का दावा करे और अम्मा आयशा को बुरा भला कहे, वो अम्मा आयशा के नबी इतनी मोहब्बत करते थे अपनी इस बीवी से, हमारी इस माँ से, कि बीमारी के आखिरी अय्याम में अल्लाह के नबी अपनी बीवियों को इकट्ठा करके कहते हैं मैं चाहता हूं कि मैं अपनी बीमारी की अय्याम आयशा के पास गुजारूं। सारी बीवियां खुले दिल से इजाजत देती हैं, अय अल्लाह के नबी बेशक आप अपनी हजरत आयशा के हुजरे में आप बाकी अय्याम गुजारें। इतनी मोहब्बत करते थे अल्लाह के नबी कि आखिरी टाइम में आपका लुआब दुहन अम्मा आयशा के लुआब दुहन से मिल जाता है। अम्मा आयशा अपने दांतों से मिसवाक को नरम करती हैं और वो मिसवाक अल्लाह के प्यारे हबीब करते हैं, और अम्मा आयशा कहती हैं कि तौफिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैना नहरी व सहरी, जब नबी कायनात इस दुनिया से तशरीफ ले गए, जब आपके बदन से रूह निकली तो उस वक्त आप मेरे गोद में सर रख करके लेटे हुए थे, मेरे पहलू में आपका सर था। मेरे प्यारे भाइयों, अब कोई अगर अम्मा आयशा के ऊपर जुबान दराज करे, कोई अम्मा आयशा को बुरा भला कहे और वो ये कहे मैं नबी को चाहता हूं, मैं नबी से मोहब्बत करता हूं, झूठा है उसका दावा। नबी के सहाबा से मोहब्बत करो, नबी के अहले बैत से मोहब्बत करो, हसन और हुसैन से मोहब्बत करो, अली और फातिमा से मोहब्बत करो, नबी के सारे अहले बैत से मोहब्बत करो। वो हसन और हुसैन के अल्लाह के प्यारे हबीब खुतबा दे रहे हैं, हसन और हुसैन 5-6 साल के बच्चे हैं और सुर्ख रंग का लाल रंग का कुर्ता पहन करके, कपड़ा पहन करके, जुब्बा पहन करके फिसलते कदमों के साथ मस्जिद में आते हैं। दोनों मासूम बच्चे 5 साल के हैं, मस्जिद में चल रहे हैं, यासुरान हदीस के अल्फाज है, तिर्मिजी की रिवायत है, कदम फिसल रहे हैं, गिरते पड़ते आते हैं। नाना ने मिंबर से अपने नवासों को देखा, नाना मिंबर से उतर पड़े,
मिंबर से उतर पड़े, खुतबा बीच में रोक दिया, अपने नवासों को गोद में ले लिया और कहा ओ लोगों, रब ने सच कहा है कुरान में, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद फितना है। मैं अपने नवासों को देखकर बेकरार हो गया और अपने खुतबे को मैंने बीच में रोक दिया। हसन हुसैन से जो सही मोहब्बत है, वो मोहब्बत नहीं जो मुहर्रम में अंजाम दी जाती है, उस मोहब्बत के नाम पे दुनिया भर की बिदात अंजाम दे, जो मोहब्बत सही और सच्ची मोहब्बत है नबी के सहाबा से, नबी की बीवियों से, नबी के अहले बैत से, हम सही और सच्ची मोहब्बत करें, यह भी मोहब्बत रसूल का एक तकाजा है। और आगे बढ़िए, मोहब्बत रसूल का एक तकाजा यह भी है कि नबी से मोहब्बत में गुलू ना किया जाए, नबी की मोहब्बत में इतना आगे ना बढ़ा जाए कि नबी को अल्लाह के मकाम तक पहुंचा दिया जाए। आज सुन लें आप, नाते सुन लें आप, कव्वालियां सुन लें आप, अल्लाह के पल्ले में वहदत के सिवा क्या है, लेना है जो ले लेंगे दामाने मोहम्मद से। ये मोहब्बत है, ये मोहब्बत नहीं है, ये अल्लाह की तौहीद के साथ खिलवाड़ है। और मैं यहां पर एक बात ये भी कहना चाहता हूं, कभी कभी हम लोग भी ऐसे नॉर्मल वे में बोल देते हैं कि अल्लाह के बाद अगर किसी का मकाम है तो रसूल का, ऐसा भी नहीं बोलना चाहिए, ऐसा भी नहीं बोलना, अल्लाह को कंपेयर नहीं कर सकते किसी के साथ। हां ये कह सकते हैं आप कि अल्लाह की मखलूक में सबसे ऊंचा मकाम अल्लाह के प्यारे नबी का है, लेकिन आप ये बोले अल्लाह के बाद, अल्लाह के बाद क्या होता है भाई, अल्लाह के बाद कुछ नहीं होता है, अल्लाह के साथ कंपेयर करना भी गलत है। बस हमारे भाई, अपने भाई लोग भी जो है कभी कभी नातों में और शेर में इस तरीके की बातें कह देते, गलत है, हमारी तौहीद मजबूत होनी चाहिए। नबी अकरम ने टोका है अपने सहाबा को, बुखारी के अल्फाज, अल्लाह के नबी फरमाते, ला तुतरूनी कमा अतरतिन नसारा ईसा बिन मरियम, ओ लोगो तुम मुझे उतना ना बढ़ाओ जितना ईसाइयों ने ईसा इब्न मरियम को बढ़ाया, इन्नमा अना अब्दुन, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, फकूलू अब्दुल्लाह व रसूलू, तुम मुझे अल्लाह का बंदा ही कहा करो, अल्लाह का रसूल ही कहा करो, मुझे अल्लाह का बंदा ही मानो, अल्लाह के मकाम तक मुझे पहुंचाने की कोशिश मत करो जैसे ईसाइयों ने पहुंचाया। भाई ईसाई ईसा अलैहिस्सलाम को सन ऑफ गॉड बोलते नहीं बोलते, उनको अल्लाह का बेटा नऊज़ु बिल्लाह बोलते कि नहीं बोलते, मोहब्बत में बोलते हैं, वो ईसा अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत करते हैं, मगर ये मोहब्बत हलाक करने वाली मोहब्बत है। यहूदी हजरत उज़ैर से इतनी मोहब्बत करते हैं, कहते हैं उज़ैर इब्नुल्लाह, उज़ैर अल्लाह के बेटे हैं, क्या ये मोहब्बत उनके काम आएगी, ये मोहब्बत उनको बर्बाद करने वाली है। तो नबी से हम मोहब्बत में गुलू ना करें। एक मरतबा एक सहाबी अल्लाह के रसूल के पास आए, कहने लगे या खैरना वो अपना खैरीना या सईदना वो अपना सईदीना, अय हमारे अंदर सबसे बेहतरीन इंसान, अय सबसे बेहतरीन इंसान के बेटे, अय हमारे आका, अय हमारे आका के बेटे। बात तो गलत नहीं थी भाई, अल्लाह के नबी सबसे बेहतरीन भी हैं और सबके आका और सरदार भी हैं, बात गलत नहीं थी, मगर अल्लाह के नबी ने खतरे को महसूस कर लिया कि ये तारीफ में कहीं आगे बढ़ करके मेरे मकाम से आगे ना लेके चला जाए। अल्लाह के नबी ने फरमाया अय्युहन नास अलैकुम बितक्वाकुम, अल्लाह से डरो, ऐ लोगों अल्लाह से डरो, ला यस्तहवियन्नकुम अश्शैतान, कहीं शैतान मेरे बारे में तुमको गलत रास्ते पर न डाल दे, इन्नमा अना अब्दुन, मैं अल्लाह का बंदा हूं, मुझे अल्लाह का बंदा और उसका रसूल ही कहा करो। तो अल्लाह के नबी के बारे में गुलू मत कीजिए, आपसे मोहब्बत और आपकी अजमत जो कुरान और सुन्नत में बयान की गई हम उसको मानते हैं, उससे बढ़ करके अल्लाह के मकाम तक अगर आपको पहुंचाया जाता है तो ये इंसान को बर्बाद करने वाली चीज है। और आगे बढ़िए, मोहब्बत रसूल का एक तकाजा ये भी है कि अगर अल्लाह के नबी को बुरा भला कहा जाए, आपकी शान पर हमले किए जाएं, आपके कार्टून बनाए जाएं, आपका मजाक उड़ाया जाए, आपके बारे में बदतमीजी की जाए, तो हमसे जहां तक मुमकिन हो हम अपने नबी का सपोर्ट करें, अपने नबी की मदद करें, अपने नबी की नुसरत करें, अपने नबी का दिफा करें। भाई इंसान जिससे मोहब्बत करता है उसका दिफा करता है कि नहीं करता है? भाई आपकी वालिदा हैं, आपके वालिद हैं, आपके वालिद को कोई बुरा भला कह दे, आपको तो नहीं कहा, आपके वालिद को कहा है, मगर अगर आपके अंदर गैरत होगी आप गुस्से में आ जाएंगे, तू मेरे बाप को बोलता है, मेरी मां को बोलता है। तो अगर आपको नबी से मोहब्बत है तो नबी की इज्जत आपकी इज्जत होनी चाहिए। अगर नबी की इज्जत पर किसी ने हमला की कोशिश की, आपको लगे कि मेरे दिल पर उसने छुरी चलाई है, आप नबी की इज्जत के लिए खड़े हो जाए। मैं आपसे कभी ये नहीं कहता कि मुल्क हिंदुस्तान में अगर कोई नबी की गुस्ताखी करता है आप कानून को अपने हाथ में ले, नहीं, हम एक इस्लामी मुल्क में नहीं है, हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री में, एक जमहूरी मुल्क में है,
और इस मुल्क के कानून को हम फॉलो करते हैं। अब कानून में के दायरे में रह करके ऐसे इंसान को उसके कैफरे किरदार तक पहुंचाने की कोशिश करें। आप कानून के दायरे में उस इंसान को जो नबी की और हमारे मुल्क के आईन और उसके संविधान में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसी शिक्के मौजूद हैं, उसके अंदर ऐसी दफात मौजूद हैं कि कोई भी किसी भी मजहब के रहनुमा को की बेइज्जती नहीं कर सकता, किसी मजहब के रहनुमा के बारे में गलत बात नहीं बोल सकता। तो हमें अपने नबी की शान और अपने नबी की अजमत का दिफा भी करना है। ये मोहब्बत रसूल का एक तकाजा है। और वैसे हम करें चाहे ना करें, अल्लाह अपने नबी का मजाक उड़ाने वालों के लिए काफी है। इन्ना कफ़ईना कल मुस्तहज़ईन, ऐ नबी आपका मजाक उड़ाने वालों के लिए हम काफी हैं। या तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे लोगों को उनके अंजाम तक पहुंचा देता है, या अल्लाह ऐसे लोगों को हिदायत की भी तौफीक दे देता है। हमने ऐसे भी मिसालें देखी हैं अमेरिका और यूरोप के अंदर के नबी के कार्टून बनाने वाले और नबी की तौहीन करने वाले आज जब उन्होंने नबी की सीरत को पढ़ा ईमान ले आए, मुसलमान हो गए, नबी के चाहने वाले बन गए। तो मेरे भाइयों, अल्लाह अपने नबी का दिफा करना बहुत अच्छी तरीके से जानता है। नबी अकरम के दौर में एक आदमी बज़ाहिर मुसलमान होता है, पढ़ा लिखा था, अल्लाह के नबी ने उसको कुरान की आयतें लिखने की जिम्मेदारी दे दी। कुछ दिनों तक उसने कुरान लिखा, फिर मुर्तद हो गया, क्रिश्चियन हो गया, ईसाई हो गया, और जाकर के अपने लोगों में कहने लगा मोहम्मद को तो उतना ही आता है जितना मैंने लिख करके दिया है, मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतना ही आता है जितना मैंने लिख करके दिया है। उसके बाद वो इंसान मर जाता है, बुखारी के अल्फाज हैं, उसके खानदान वाले उसको ले जा करके दफन करते हैं, रात को दफन करते हैं, सुबह क्या देखते हैं, कब्र के अंदर से लाश बाहर पड़ी हुई है, लाश बाहर पड़ी हुई है। उन्होंने कहा शायद मोहम्मद रसूलुल्लाह के सहाबा ने इसकी कब्र खोद करके इसको निकाला है, और गहरी कब्र खोदते हैं और फिर दफन करते हैं। अगली सुबह फिर क्या देखते हैं, कब्र के बाहर लाश पड़ी हुई है। 3 दिन तक लगातार ऐसा होता है, समझ जाते हैं ये गुस्ताखे रसूल है, ये नबी का मजाक उड़ाने वाला और नबी की गुस्ताखी करने वाला है। जमीन ने इसकी डेड बॉडी को कबूल नहीं किया, उसको ले जाकर के पानी में फेंक देते हैं। मेरे प्यारे साथियों, तो अल्लाह के प्यारे नबी का किसी मजलिस में अगर मजाक उड़ाया जाए, किसी कहीं आप बैठे और वहां नबी का मजाक उड़ाया जाए, आप उस मजलिस से उठ जाए। अरे अल्लाह अपने नबी की कैसे मदद करता है। एक वाकया याद आया, अबू जहल अपने टोले के साथ बैठा था खाने काबा के पास, कहने लगा कि क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां आकर के नमाज पढ़ेंगे खाने काबा के पास और जमीन में सजदा करेंगे। कहा गया हां आप करेंगे। तो कहता है अगर आ गए लअतअन्नरासहु, तो मैं उनके सर के ऊपर अपना पैर रख करके अपने पैर से कुचल दूंगा उनको। अल्लाह के नबी आते हैं, नमाज शुरू कर देते हैं। जब आप सजदे में जाते हैं, अबू जहल आगे बढ़ता है, बुखारी के अल्फाज है, मुस्लिम के अल्फाज है, अबू जहल आगे बढ़ता है और जैसे ही नबी के करीब पहुंचता है अचानक डर करके पीछे हट जाता है और भागने लगता है। लोग कहते हैं क्या हुआ, कहता इन नबैनी व बैनहु खंडकम मिनन नारी व हौलन व अजनहतन, हो लोगो मेरे और मोहम्मद के दरमियान पता नहीं क्यों बड़े डरावनी चीजें मुझे नजर आई, बहुत सारे पर मुझे नजर आए और आग की खाई मुझे नजर आई, आग की खाई नजर आई। जब अल्लाह के नबी ने सलाम फेर लिया, आपने कहा अगर वो मेरे करीब आता फरिश्ते उसकी बोटी बोटी कर देते, लक्ततफतुल मलाइकतु उज़वन उज़वन, फरिश्ते उसकी बोटी बोटी कर देते। अल्लाह ने कुरान में इस वाक्य को बयान किया सूरह अलक के अंदर, अराइतल्लज़ी यनहा अब्दन इज़ा सल्ला, क्या तुमने देखा उस इंसान को जो मेरे बंदे को नमाज पढ़ने से रोक रहा है, अराइता इन कान अलल हुदा औ अमर बित्तक्वा, मेरा नबी तो हिदायत पर है, मेरा नबी तो तकवा का हुक्म दे रहा है, अराइता इन कज़्ज़बा व तवल्ला, और उसके बावजूद ये जालिम मेरे नबी को झुटला रहा है और मेरे नबी पर जुबान दराजी कर रहा है। अल्लाह ने कहा कि लनस्फाम बिन नासिया नासियतिन काज़िबतिन खातिया, ऐसे जालिम की पेशानी पकड़ करके उसको हम घसीट लेंगे और उसको उसके अंजाम तक पहुंचाएंगे। तो मेरे भाइयों, नबी के हर गुस्ताख को इंशाअल्लाह रब्बुल आलमीन उसके अंजाम तक पहुंचाएगा। हम अपने इस्तेताअत, हम अपनी ताकत भर, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसहा, अल्लाह किसी के ऊपर वो बोझ नहीं डालता जो उसकी ताकत के बाहर हो, हम अपनी ताकत भर अपने नबी का दिफा करें, अपने नबी का डिफेंस करें। और उसका एक बेहतरीन रास्ता ये है कि नबी की सीरत को आम करें। आज मुल्क के हालात जो भी हों और नफरत जितनी भी जहनों में भर दी गई हो,
मुझे यकीन है, मुझे कामिल यकीन है, अगर हम नबी की सच्ची सीरत को दुनिया वालों के सामने बयान कर दें, अगर हमारे गैर मुस्लिम भाइयों के सामने नबी की सही सीरत आ जाए, अल्लाह की कसम उनकी जुबान कभी नबी की गुस्ताखी नहीं कर सकती। क्योंकि मेरे नबी की सीरत तो बेदाग सीरत है, मेरे नबी की सीरत का तो ये हाल है कि जालिम से लिया जुल्म का बदला न किसी वक्त मारा भी तो अखलाक की तलवार से मारा। मेरे नबी ने अखलाक की तलवार से लोगों के दिल जीते हैं। तो मेरे भाइयों, नबी का दिफा करना ये भी मोहब्बत रसूल का एक तकाजा है। आखिरी बात बयान करके मैं आपसे इजाजत लेता हूं। मोहब्बत रसूल का एक तकाजा ये भी है कि हम और आप नबी का तस्किरा करें, नबी की बातें करें, नबी की सुन्नतों और नबी की सीरत को बयान करें, और नबी का जब भी नामे नामी आए हम आप पर दरूद व सलाम पढ़ें। अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, कि बेशक अल्लाह अपने नबी के दर्जे बुलंद करता है और बेशक फरिश्ते नबी के लिए रहमत की दुआएं करते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी नबी पर दरूद व सलाम पढ़ा करो। तो नबी पर दरूद व सलाम उसकी सबसे मुख्तसर और सबसे शॉर्ट शक्ल क्या है? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये आप पढ़ा करें जब भी नबी का नामे नामी आए। दुनिया का सबसे बड़ा बखील वो है। अल्लाह के प्यारे हबीब फरमाते हैं अल बखील मन ज़ुकिर तो इंदहु वलम युसल्ली अलैया, जिसके सामने मेरा नामे नामी आए और वो मुझ पर दरूद न पढ़े उससे बड़ा बखील कोई नहीं है। तो दरूद कसरत से पढ़ा करें और खास तौर से जुमा के दिन पढ़ें। खास तौर से आप अजान के बाद जब अजान का जवाब दे लें दरूद शरीफ पढ़ें और अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िही दावा वाली दुआ पढ़े। अल्लाह के प्यारे हबीब फरमाते हैं जो अजान का जवाब दे और मेरे ऊपर दरूद पढ़े और मेरे लिए अल्लाह से वसीला मांगे, यानी अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िही दावा वाली दुआ मांगे, तो ऐसे इंसान को मेरी शफाअत जरूर मिलेगी क़यामत के दिन। तो नबी की मोहब्बत का एक तकाजा ये भी है कि हम नबी पर सलाम पढ़ें, दरूद पढ़ें। जिस तरीके से और जिन अल्फाज से दरूद सलाम पढ़ने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, हम अपनी तरफ से दरूद ना बनाए। आज तो दरूद की किताबें मार्केट में आप देखिए, दरूद ताज, दरूद करोड़ी, दरूद लखी और इतने ऐसे ऐसे दरूद के उसकी क्या क्या फजीलतें लोग बयान करते हैं, जबकि वो मनगढ़ंत फजीलतें हैं। सबसे दरूद का जो सबसे बेहतरीन सेगा है, जो सबसे बेहतरीन अल्फाज हैं, वो दरूद इब्राहिमी है जो हम नमाज में पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदु मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदु मजीद। ये सबसे बेहतरीन दरूद के अल्फाज हैं, इनको आप पढ़ें, कसरत से पढ़ें। और अल्लाह के नबी पर जब भी आप दरूद पढ़ेंगे आपको नेकी भी मिलेगी और अल्लाह के नबी की मोहब्बत का एक तकाजा भी है। तो मोहब्बत रसूल और उसके चंद तकाजों पर ये एक मुख्तसर सी गुफ्तगू मैंने आपके सामने की है। अल्लाह से दुआ है रब्बुल आलमीन हम सबको अपने नबी से सही और सच्ची मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन मोहब्बत रसूल के जो तकाजे बयान किए गए हैं, कहने वाले को, सुनने वालों को, सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन हमें नबी की सुन्नत पर चलने वाला बना दे। नबी की सुन्नत पर चलने वाला और नबी की सुन्नत के लिए खड़ा होने वाला बना दे। नबी की सुन्नत के लिए अगर आप किसी से नाराज भी हो गए तो वो नाराज होना भी सवाब का काम है। अगर कोई नबी की सुन्नत का मजाक उड़ाए और आप उससे नाराज हो जाएं तो ये नाराज होना भी दीन का एक हिस्सा है। तो अल्लाह ताला हमें नबी की सुन्नतों से सच्ची मोहब्बत की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।